بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والآخرين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ثم الصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية وصولة الحيدرية والإسمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والإبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرغوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والحيبة الأسفرية والغيبة الإلهية بأمر الله صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على قومه الظالمين أما بعد فقد وقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله على عظيم نعمتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدما صدقا عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مخجهم دون الحسين عليه السلام صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم انتہائی معزز قابل احترام واجب الاحترام مومنات محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ محرم الحرام 1442 ہجری کا یہ پہلا عشرہ عشرہ اولا منعقد کیا جا رہا ہے اور عاشقان رسول عاشقان ابا عبداللہ حسین عاشقان فاطمہ زہرا کنیزان جناب زینب جناب ام کلثوم اپنی بساط کے مطابق جو بھی دامِ درمِ سخنے جس طرح سے بھی کوشش ہو سکتی ہے اور جس طرح سے بھی ہم اپنی دانست میں یہ کوشش کر سکتے ہیں ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. اور آپ سب کے علم میں ہے کہ جس عنوان کو ہم نے منتخب کیا ہے اس عشرہ اولا کے سلسلے میں وہ ہے صراط مستقیم. نادرہ آپا سے اٹلانٹا میں بات ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ اپنی اردو کو تھوڑا سا آسان کر لیں اور سلیس کر لیں, تو انشاءاللہ یہ کوشش کروں گی. لیکن میں نے آپ سے گزشتہ سال بھی اور ہمیشہ ہی آپ کے درمیان جب ہوتی ہوں تو آپ سے ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ ایک لفظ کے اوپر بہت زیادہ توجہ نہ دیں, بات اصل مقصد یہ ہے کہ آپ تک میسج پہنچ رہا ہے یا نہیں پہنچ رہا. میری کوشش بہرحال انشاءاللہ آگے مزید یہی ہوگی کہ الفاظ کو آسان طریقے سے اور آسان الفاظ میں گفتگو کی جائے, ثقیل اور مشکل لفظ نہ بولے جائیں. ثقیل, اب ثقیل خود ایک مشکل لفظ ہے لیکن بہرحال ثقیل کے معنی یہی ہے گرا قدر یعنی بھاری, تو بھاری الفاظ نہ بولے جائیں اور یہ کوشش کی جائے کہ سادگی کے ساتھ بات کو اپنی آپ تک پہنچا دیا جائے. تو اور اس کے علاوہ بھی جو بھی مومنات جہاں بھی مجلس کو سماعت فرما رہی ہیں تو ان سے بھی یہی گزارش ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ مجالس مختلف طریقے سے انجام دی جا رہی ہیں, طریقہ مختلف ہے مگر بہرحال جو ہمیں ایک نشر و اشاعت کا جو سلسلہ ہے اور جو یہ یونیورسٹی ہے ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام کی, اور یہ جو درسگاہ ہے ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام کی, اس درسگاہ سے کوئی پیاسا نہ جائے.
तो बस ये कोशिश करें कि हमें हर मजलिस से कोई ना कोई दर्स हासिल करना है। हम इंशाल्लाह आपकी खिदमत में ये पेश करते रहेंगे कि गुज़िश्ता मजलिस में जो हमने हासिल किया उसका जो लुब्बे लुबाब था वो क्या था। तो कल की मजलिस से हम थोड़ा सा एक नुक्ता ले लें। कल हमने आपकी समातों की नज़र किया था कि थोड़ा सा मसाइब का हवाला था, लेकिन उबैदुल्लाह इब्ने हुर के बारे में आपसे गुफ्तगू की थी कि उबैदुल्लाह इब्ने हुर ने ये कहा कि आप मेरा घोड़ा ले लें और आप मेरा ये नैजा ले लें, मगर मैं बनफ्से नफीस आपकी खिदमत नहीं कर सकता। तो अब देखिए कि हुर ने जो इकदाम किया उसने उसे निजात नहीं दी और बाद में उसने काफी अफसोस मला है और बाद में वो बहुत ज्यादा रंजीदा हुआ है। तो मौका इंसान को मिलता है, वो ये कभी नहीं कह सकता कि उसे मौका नहीं मिला। किसी ना किसी तरह से हर इंसान को सिरात मुस्तकीम का पता मिलता रहता है, मगर ये उसके ऊपर मुनासिर है कि वो दुनिया में, जैसा जो लोग आज ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए अर्ज कर दूं कि हमने अर्ज किया था आपकी खिदमत में कि हमारे इमाम ने इरशाद फरमाया, मासूम ने इरशाद फरमाया कि सिरात दो हैं, एक सिरात दुनिया और एक सिरात आखिरत, यानी एक रास्ता दुनिया का रास्ता है और एक रास्ता आखिरत का रास्ता है। हम इसी के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं और उसमें हमने अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के फजाइल से भी कुछ बातें आपके साथ शेयर की हैं कि जाहिर है कि हमारे मौला मुश्किल कुशा अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वही सिरात मुस्तकीम है और दुनिया में इसकी तशरीह इमाम ने भी इरशाद फरमा दी कि दुनिया में जो सिरात है वो इंसान का इमाम है, वो किसको फॉलो करता है, इमाम जिसको वो फॉलो करता है। अब ये उस पर मुनसिर है कि वो इमाम हक को और जो भी फॉलो करता है वो ये कहकर फॉलो करता है कि उसका इमाम जो है वो इमाम हक है। मगर पहली मजलिस में हमने आपके सामने अर्ज किया था और जाहिर है कि शियान अली ये जानते हैं, आशिकान अमीरुल मोमिनीन मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब ये अच्छी तरह से जानते हैं कि इमाम हक जो है वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का इमाम है, जिसके लिए हमने आपके सामने अर्ज किया था कि जिन्होंने अपनी शहादत के वक्त ये कहा कि वो दुनिया से कामयाब जा रहे हैं, फुस्तो रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम, खाने काबा की कसम खाकर कह रहे हैं कि वो दुनिया से कामयाब जा रहे हैं, सर पर जरबत लगती है और वो ये इरशाद फरमा रहे हैं कि वो कामयाब जा रहे हैं। तो जिसे अपनी कामयाबी का यकीन है वही सिरात मुस्तकीम दिखा सकता है, वही सीधा रास्ता दिखा सकता है, वही हमें मंजिल तक ले जा सकता है। जिसे अपनी कामयाबी का यकीन हो, जिसे मंजिल तायुन करने का और मंजिल की दुश्वार गुजारियों का अंदाजा भी हो और खुद वो उस रास्ते पर चलकर भी दिखाए, जानता भी हो, रास्तों से भी वाकिफ हो और अपने पीछे आने वालों की खबरगीरी भी करता हो, रहबर ऐसा हो, रहनुमा ऐसा हो, इमाम ऐसा हो कि जो उसके पीछे आ रहे हैं वो उनकी खबरगीरी भी करता हो और उनका ख्याल भी रखता हो कि मेरा जो पीछे जो काफिला आ रहा है कहीं ऐसा ना हो कि उनमें से कोई भटक जाए। यही वजह है कि वक्तन फवक्तन हमें हमारे इमाम ने ये हमें बताया कि जिस रास्ते पर तुम चल रहे हो ये रास्ता दुरुस्त नहीं है। तो कोई सवाल करने वाला आता है और सवाल करता है तो इमाम अलैहिस्सलाम उसकी रहनुमाई फरमाते हैं। कभी हमारे इमाम ने, किसी भी इमाम ने जो सिरात मुस्तकीम का पता देने वाले हैं, किसी इमाम ने किसी सवाल के जवाब में किसी की तरफ रुजू नहीं किया। मसलन हम और आप हैं, हमसे कोई सवाल करता है, किसी मसले से मुतालिक सवाल करता है, अगर हमें वो मसला आता है बता देते हैं, नहीं आता तो हम कहते हैं अच्छा हम देख कर बताएंगे, अच्छा हम पूछ कर बताएंगे, अच्छा हम फला तौजी अगर उनके पास नहीं है तो हम कहते हैं हम तौजील मसाइल में देख कर आपको ये मसला बताएंगे। इसलिए कि हमारा इल्म महदूद है, हम महदूद इल्म के हामी है, हमारे पास वो इल्म नहीं है। हमने दुनिया की यूनिवर्सिटीज से, दुनिया के असातिज़ा से इस इल्म को थोड़ा बहुत हासिल किया है, किसी ने भी उस इल्म को हासिल किया है दुनिया वालों से, और कोई भी ये नहीं कह सकता कि वो अपने इल्म में कामयाब है, वो अपने शोबे में कामयाब है। तो जाहिर है कि हम एक जाकिरी करते हैं, जिक्र करते हैं, जनाब ज़हरा का जिक्र करते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हैं, बहुत अरसा गुजर गया इस जिक्र के करने को, लेकिन आज भी अगर ये कहे मुश्किल है आपके लिए, मुश्किल नहीं, नहीं मुश्किल है, इसलिए कि अगर आप फर्ज करें कि अगर 100 खवातीन इस वक्त इस मजलिस को देख रही हैं और इस मजलिस में आई हैं या इस मजलिस में शरीक हुई हैं, तो 100 खवातीन का एक एक घंटा, एक घंटा अगर स्पीच है तो वो 100 घंटे ये हमारे ऊपर बोझ है, ये एक पढ़ने वाले के ऊपर एक बोझ है।
आप दुआ फरमाइए कि परवरदिगार तौफीक अता फरमाए तमाम जाकिरीन को, तमाम उलमाए कराम को, रब्बुल आलमीन वो तौफीक अता फरमाए कि वो उसके लिए, जब ये अमानत है, अभी हम इसका जिक्र करेंगे जो आज हमारा उनवान है, ये हमारे ऊपर एक अमानत है, आपके जो घंटे हैं हमारे ऊपर अमानत है। अब अगर हमने ऐसी गुफ्तगू की जो आपकी समझ में ही नहीं आई और जिससे आपने कुछ हासिल ही नहीं किया, और ऐसी इधर उधर की बातें की कि जिसमें जरा सा भी कोई ऐसा शायबा नहीं पाया जा रहा कि जिससे इंसान की कुछ इस्लाह हो सके, कुछ इस्लाह मुमकिन हो सके या वो कुछ ले सके, तो जाहिर है कि आपके घंटे हमने जाया कर दिए और ये 100 घंटे इनका हिसाब हमें रोज़े क़यामत देना पड़ेगा। उसी सिलसिले में आज हम जो अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहे हैं, हमने अर्ज किया था कि सिरात, सिरात बमायने रास्ते के हैं और सिरात कलाम मजीद में 40 से ज्यादा मुकामात पर इस्तेमाल हुआ है और हमेशा जहां सिरात इस्तेमाल हुआ है वो मुस्तकीम के साथ इस्तेमाल हुआ है। एक गैर मुस्तकीम रास्ता भी है जो शैतान का रास्ता है, जो आपके सामने कल अर्ज किया था, जिसे आयतुल कुर्सी में हम पढ़ते हैं, ला इकराह फिद्दीन कद तबैन रुश्दु मिनल गय, एक हिदायत का रास्ता है और एक गुमराही का रास्ता है। तो बहरहाल हमारी गुफ्तगू क्योंकि सिरात मुस्तकीम के हवाले से है, लिहाजा हम इसी गुफ्तगू को अपनी आगे बढ़ाते हैं। तो पुले सिरात का जो दूसरा नाम है, दो हम सिरात के बारे में बात करें ना, एक तो दुनिया में सिरात है वो हमारा इमाम है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने इमाम के मानने वाले हैं, इमाम के चाहने वाले हैं। और इस वक्त इस दौर में जबकि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के नूरे नजर यूसुफ ज़हरा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, मगर अफसोस दर अफसोस कि हम उनकी ज़ियारत से बहरामंद नहीं हो सकते। क्यों हमसे पोशीदा हैं? इसलिए हमसे पोशीदा नहीं है कि अल्लाह ने, जाहिर सी बात है अल्लाह ने उनको हुक्म दिया है, इसलिए पोशीदा है कि हम हुज्जत खुदा की के उमूर में और हुज्जत खुदा के राज हाय सरबस्ता में इंटरफेयर नहीं कर सकते। ये खुदा के राजों में से एक राज है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हमारे दरमियान हैं मगर हमारी निगाहों से पोशीदा हैं, हम उनको नहीं देख सकते। यहीं से ये वाजह हो गया कि मासूमीन की खिलकत और है, हमारी खिलकत और है, ये और है, हम और हैं। अब शायद कोई ये कहे कि सिरात मुस्तकीम का वो पता दे रहे हैं और उन्होंने जो हमारे लिए मिसालें कायम की, मसलन अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की मिसाल है, उनकी इबादत, उनकी रियाजत, उनका किरदार हमारे लिए मशाले रहा तो है, लेकिन क्योंकि वो मासूम थे जिस तरह से वो इबादत अंजाम देते थे हम उस इबादत को अंजाम नहीं दे सकते। तो मोमिनात, अमीरुल मोमिनीन ने हमारे सामने किरदार पेश कर दिए हैं, हमारे सामने अब तरबियत किए हुए किरदार हमारे सामने पेश कर दिए हैं, हमारे सामने जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने किरदार पेश कर दिए हैं, खुद जनाब फातिमा ज़हरा हमारे लिए नमूने अमल हैं। मगर अगर कोई ये कहे कि कहाँ सिद्दीका, कहाँ हम, कहाँ फातिमा, कहाँ हम, तो जनाब फातिमा ज़हरा ने भी किरदार बनाए हैं, उनके घर ही में तरबियत पाती हैं, उन्हीं के घर में रहती हैं, उन्हीं के हाथ की पकी रोटी खाती हैं। जनाब फिज़ा सलामुल्लाह अलैहा, जनाब फिज़ा एक अजीम मर्तबे की मालिका है, मगर बहरहाल हम उनके ऊपर इंशाल्लाह एक मजलिस है, उस मजलिस में इंशाल्लाह खिताब करेंगे, लेकिन बहरहाल इस वक्त अमीरुल मोमिनीन ने किरदार बनाए हैं, मालिक अश्तर जैसा किरदार है। अब मालिक अश्तर कौन है? मालिक अश्तर कोई मामूली हस्ती नहीं है, मालिक अश्तर को अपने किरदार में ढालकर अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम हमसे ये चाहते हैं कि मुझ जैसे नहीं बन सकते, इस जैसे तो बनो, ये किरदार है तुम्हारे सामने। अब हम कहें कि अमीरुल मोमिनीन गुस्से को अपने काबू करने की पूरी पूरी सलाहियत रखते थे और उसकी हमें मिसाल भी मिलती है कि जब सिफीन में अमर आस ने जब आपके चेहरे पर अपना लुआबे दहन फेंका था तो अमीरुल और उसके बाद जो उसने जसारत की थी, अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब जद के ऊपर आने के बावजूद उसे छोड़ देते हैं। तो अपने गुस्से के ऊपर, अपनी उस सिफत के ऊपर अपनी गालिब आ जाते हैं, तो हम कैसे आ सकते हैं? वो तो अमीरुल मोमिनीन थे। अब हम देखते हैं कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इस रास्ते का, ये जो सही रास्ते का जो तायुन है, अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने कैसे किया? अमीरुल मोमिनीन मालिक अश्तर की तरबियत करते हैं, मालिक अश्तर अमीरुल मोमिनीन के हमरा रहते हैं। आपको मालूम है कि आपने
वाली बनाकर भेजा था, बसरे का वाली बनाकर भेजा था मालिक अश्तर को। तो एक मरतबा आप वहां पर थे और आपकी किसी शख्स से, आप वहां पर जाहिर है कि अजनबी थे, आपकी किसी शख्स से बहस हो जाती है, दुकानदार से कुछ बहस हो जाती है। बहस जब हद से ज्यादा बढ़ती है तो उसे गुस्सा आ जाता है दुकानदार को, और वो दुकानदार मालिक अश्तर के चेहरे के ऊपर अपना लुआबे दहन फेंक देता है। ये बहस मुबाहिसा हो रहा है और वो लुआबे दहन फेंकता है। इतने में जो सामने जो दुकान वाला था वो इस मंजर को और इस गुफ्तगू को सुन रहा था, जब तक वो पहुंचता है उतनी देर में ये अपना काम कर देता है और अपना लुआब जो है वो मालिक अश्तर के चेहरे पर डाल देता है। मालिक अश्तर वहां से चले जाते हैं। वो वापस आता है दुकानदार और आकर कहता है कि तुमने ये क्या अमल अंजाम दिया है, तुम्हें मालूम है कि ये मालिक अश्तर थे। अब मालिक अश्तर की उस वक्त बड़ी हैबत थी, बहुत ज्यादा हैबत थी, और लोग जो है क्योंकि मार्कों को देख चुके हैं मालिक अश्तर के, लिहाजा उनके दरमियान एक हैबत पाई जाती थी कि ये एक जीदार और एक बहुत ही बहादुर पहलवान की सूरत रखते हैं। तो उन्होंने कहा तुम्हें मालूम है कि ये कौन थे, ये मालिक अश्तर थे। अब वो बड़ा सटपटाया, उसने कहा ये मैंने क्या कर दिया, ये तो अमीरुल मोमिनीन की तरफ से हमारी तरफ भेजे गए उनके नुमाइंदे हैं, कब मुझसे गलती हो गई। तो ये मस्जिद में गया और पूछा कि भाई कहाँ गए मालिक अश्तर, पता चला मस्जिद में चले गए हैं। ये पीछे पीछे गया मालिक अश्तर के और जब देखा तो मस्जिद में, उस वक्त नमाज का टाइम नहीं था, देखा कि मस्जिद में मालिक अश्तर नमाज अदा कर रहे हैं। जब नमाज से फारिग हो गए, दुआ की, और दुआ के बाद जब उनको एहसास हुआ कि ये आया है तो मालिक अश्तर मुतवज्जे हुए। उसने कहा मैं आपसे अस्तगफार कर माफी मांगने के लिए आया हूँ, मैं आपसे चाहता हूँ कि आप मुझे माफ कर दें, मुझसे गलती हो गई, मुझे मालूम नहीं था कि आप मालिक अश्तर हैं। मालिक अश्तर ने कहा अभी नमाज का वक्त नहीं हुआ है, नमाज का वक्त नहीं हुआ है और मैं तेरे ही लिए तो आया हूँ यहाँ पर, इसी वजह से तो आया हूँ कि मैं तुम्हारे लिए अल्लाह से अस्तगफार करूँ। अब उसने जो ये अमल देखा मालिक के अश्तर का और करीब हो गया। फिर लिखा हुआ है कि पूरी जिंदगी वो मालिक के अश्तर के साथ रहा और किसी जंग में उसकी शहादत हुई, मुती हो गया, फरमा बरदार हो गया। तो ये किरदार है जो हमें हमारे मौला ने बना कर दिए हैं कि उन जैसे नहीं मगर उनके, उन्होंने जो किरदार बनाए हैं उनके दरवाजे से जो वाबस्ता हुआ है तो वो उन जैसा बनने की कोशिश करें। तो मोमिनात, हम जो सिराते मुस्तकीम के ऊपर बहस कर रहे हैं और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह से रब्बुल आलमीन परवरदिगार हमारी इन कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले, हम क्या और हमारी क्या बिसात, तो उसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हुए ये बयान करते हैं कि पुले सरात का दूसरा नाम कलाम मजीद में मिरसाद है। मिरसाद, मिरसाद दूसरा नाम है, जो हमने कल आपसे कहा था ना कि पुले सरात एक नहीं होगा, कई होंगे, और उसके ऊपर फिर चेक पोस्टें होंगी, उसके ऊपर फिर जो है वो स्टेशन बने होंगे। यानी एक तो है कि कयामत और एक है पुले सरात। पुले सरात जिसके लिए कल आपसे कहा कि सिरातुन हकुन, सिरात जो है वो हक है, तलकीन में भी कहा जाता है, जब मुर्दे को तलकीन पढ़ाई जाती है तो उसको हिलाकर ये बताया जाता है ए फला, उसका नाम लिया जाता है और उसके बाद उसको ये कहा जाता है कि फहमी फहमी ए फला, उसका नाम लेकर कहते हैं कि फहमी फहमी सुनो ए फला, तुम्हारा ये नाम है, तुम हो, तुमसे कहा जा रहा है। उसके बाद कहते हैं सुनो और समझो, समझो उसके फहम तक पहुंचो, सुनो और समझो, समझ कर सुनो जो तुम्हें पुकारा जा रहा है, समझ कर सुनो और इसको समझने की कोशिश करो। क्या समझो कि सिरात जो है वो हक है, सिरात पर से तुम्हें गुजरना है। तो कलाम मजीद में इसका जो दूसरा नाम है वो मिरसाद है। मिरसाद रसद से निकला है, रसद से जो है वो इसको लिया गया है, और वो आखिरी रास्ता, इसके मायने ये है कि वो आखिरी रास्ता जिसके बगैर, जिस पर से गुजरे बगैर कोई चारा ना हो, वो आखिरी रास्ता। गोया के मिरसात वो ठिकाना है जहां मुजरिम फंस जाएगा और मोमिन वहां से निकल जाएगा, मोमिन निकल जाएगा। जैसा कल आपके सामने अर्ज किया और बार बार अर्ज कर रहे हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया कि जिब्राइल अमीन मेरे पास आए और जिब्राइल अमीन ने मेरे पास आकर मुझे ये खुशखबरी सुनाई कि सबसे पहले, ये इफ्तिखार है, ये मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम का इफ्तिखार है। पुले सिरात पर मौला अली को दो इफ्तिखारात हासिल है, दो इफ्तिखारात हासिल है पुले सिरात पर, और ये पुले सिरात जो हक है, जिसको मुर्दे को तलकीन देकर कहा जा रहा है कि भाई ये वक्त तो आने वाला है, ये तो इस पर से तो तुम्हें गुजरना ही गुजरना है,
तो इसके लिए अपने आप को तैयार रखना, क्योंकि अब तुम अपना सफर आखिरत शुरू कर रहे हो। मरने वाला जो अपने जनाजे में लेटा हुआ है, अपने गहवारे में लेटा हुआ है, उसे बताया जा रहा है कि अब तुम्हारा जो सफर हो रहा है और अब जो तुम आखिरत के सफर पर जा रहे हो, तो तुम्हें पुले सरात से गुजरना है, ये हक है। तो जो अमीरुल मोमिन, जिसने दुनिया में अपने इमाम का तायुन कर लिया था और जो हक के साथ था, जो इमाम हक के साथ था, वही इमाम उसकी वहां पर भी मदद करेगा। तो अब दो जगह, जैसे होता है ना दुनिया के अंदर, हम जो कोई काम करवाना चाहते हैं किसी फील्ड में, किसी शोबे में, किसी अदालत में, हो सकता है किसी कोर्ट में हमारा कोई मामला फंसा हुआ हो, तो हम देखते हैं कि हमारी कम्युनिटी में लॉयर कौन है। अच्छा, फलां लॉयर है, तो अब पता चला ये हमारा आदमी है। अच्छा, फिर ये पता चल गया कि वो मोमिन भी है, तो अब और ज्यादा खुशी हो गई कि जहां हमारा ये मसला जा रहा है। यहाँ मुझे याद आ गया, इस वक्त जरूर आपसे इस्तदा करूंगी, दौरान मजलिस भी और बाद मजलिस भी, हमारे दो नौजवानों को गिरफ्तार किया हुआ है, मुख्तार सिफत नौजवान है ये दोनों। परवरदिगार रब्बुल आलमीन उन्हें जल्द से जल्द रिहाई नसीब फरमाए। तो फिर बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं कि अगर किसी कोर्ट में हमारा मामला है और हमें वहां पर कोई ऐसा वकील मिल जाता है, हमें कोई ऐसा लॉयर मिल जाता है जो हमारा जानने वाला है या मोमिन है, तो हमें एक इत्मीनान हो जाता है कि जी वहां पर हमारा बंदा मौजूद है। हम कोई किसी ऐसी जगह पर जा रहे हैं कि जहाँ के बारे में, जिस जगह के बारे में हमें मालूम नहीं है, मगर कोई हमसे कह दे कि वहां हमारा बंदा मौजूद है, वहां हमारा एक जानने वाला मौजूद होगा जो आपको आकर उस मुश्किल से निकाल लेगा, किस कदर हम खुश हो जाएंगे, किस कदर हमें खुशी होगी, किस कदर हमें इत्मीनान होगा कि हाँ वहां कोई हमारा अपना है। तो अमीरुल मोमिनीन हमारे अपने इमाम हैं, हमारे अपने आका हैं। तो दो इफ्तिखार मेरे मौला को हासिल है, वहां पर दो इफ्तिखार हासिल है। रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं कि जिब्राइल अमीन ने मुझे खबर दी है कि जो पुले सरात से जब गुजारा जाएगा ना, तो जो मरने के बाद जो सफर है उसमें पुले सरात नहीं है, ये आखिरत की बात हो रही है, आखिरत का जो पुले सरात है ये वहां की बात हो रही है। तो उस वक्त पैगंबर अकरम से ये कहा कि आप पहले इंसान होंगे, पहले इंसान होंगे जो पुले सरात पर से गुजारे जाएंगे। यानी रसूल खुदा को भी दरपेश है, ये मरहला दरपेश है, पुले सरात पर से गुजरने के लिए सबसे पहले जनाबे रसूल खुदा। जाहिर है कि ये कौन है, ये साबिकीन में से हैं, ये आगे रहने वालों में से हैं, ये साबिकीन में से हैं। तो जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इफ्तिखार हासिल है, वो खुद फरमाते हैं कि सबसे पहले मैं होऊंगा और मेरे बाद, मेरे पीछे मेरा भाई, मेरा अखी, मेरा वली अली इब्ने अभी तालिब होंगे, जो मेरे पीछे पुले सरात के ऊपर आएंगे और पुले सरात के सफर को तय करेंगे। अच्छा, दो इफ्तिखार, पहला इफ्तिखार तो ये हो गया कि रसूल खुदा के साथ अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अभी तालिब अलैहिम सलाम होंगे। दूसरा इफ्तिखार ये है कि या अली, तुम्हारे दस्तखत के बगैर, तुम्हारी इजाजत के बगैर, तुम्हारे परवाने के बगैर, तुम्हारी परमिशन के बगैर किसी की मजाल नहीं है कि वो पुले सरात से गुजर जाए। तो अब देखिए ना, वहां मिल गया ना हमें, हमारे जानने वाले मिल गए, हमारे आका मिल गए, हमारे रहबर मिल गए, जो दुनिया में नहीं चाहते कि हमें किसी भी तरह से उस हाल में छोड़ दें कि जिस हाल में हम खुद रहना चाहते हैं, हम खुद अपने हाल में रहना चाहते हैं, मगर अमीरुल मोमिनीन ये चाहते हैं, हाथ पकड़ लेते हैं, बार बार पुकारते हैं, आओ इस तरफ आ जाओ, वो रास्ता जहां, जो तुम्हें निजात की तरफ ले जाने वाला है, वो सिरात का रास्ता है, वो सिराते मुस्तकीम है। तो अब मिरसाद, मिरसाद जो है वो जहन्नुम का पुले सरात का दूसरा नाम है। इसके लिए सूरह नबा में हम पढ़ते हैं, सूरह नबा में इरशाद होता है, इन्ना जहन्नम कानत मिरसादा लित्तागीना मआब। तो यानी जहन्नुम वो आखिरी ठिकाना है जो सरकश लोगों की जगह है, वो आखिरी ठिकाना है, वो आखिरी जगह है जहां से गुजरकर, वो आखिरी रास्ता है जहां से गुजरकर जाना है। तो जो अहले जहन्नुम है वो जाहिर है कि वहां रुक जाएंगे, अटक जाएंगे। अब ये इस पर इंशाल्लाह आइंदा की मजलिस में गुफ्तगू करेंगे कि उस पर कौन लोग अटक जाएंगे, किस तरह से अटक जाएंगे। अच्छा, अब ये आपकी खिदमत में अर्ज करें कि पुले सरात, थोड़ा सा आखिरत की तरफ चलते हैं। दुनिया में हमने मान लिया हमारे आका और हमारे मौला जो है वो हमें, दुनिया की जो सिरात है वो हमारा इमाम है, और हमारे, हमारी जो सिरात है वो अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अभी तालिब है। अहदीस की रोशनी में खुद उन्होंने फरमा दिया कि हम खुद सिरात मुस्तकीम है, मैं सिरात मुस्तकीम हूँ, अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमा दिया। तो
अब जो मिरसाद है, मिरसाद है या पुले सरात है, जो आखिरत का जो पुल है उसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करें, क्योंकि जाहिर है कि हमें अपने आप को वहां से गुजारने के लिए तैयार करना है क्योंकि वो हक है। तो ये जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तीन पुल हैं, पुले सरात जो है वो वहां पर तीन पुल नसब किए जाएंगे, तीन पुल नसब किए जाएंगे। अब उन पुलों के ऊपर वो जो ब्रिज बनाए जाएंगे, उस ब्रिज के ऊपर चेक पोस्टें होंगी, एक पुल पर 50 चेक पोस्टें होंगी, एक पुल पर 10 चेक पोस्टें होंगी, तो जो भी है तो वो चेक पोस्ट होंगी। तो ये जो पैगंबर इरशाद फरमा रहे हैं कि तीन किस्म के पुल होंगे, तो मैं आपके सामने अर्ज कर दूं कि वसाइल शिया में और कयामत के 10 मरहले में ये मजकूर है पैगंबर अकरम का इरशाद। पैगंबर इरशाद फरमाते हैं कि तीन पुल हैं जो वहां पर नसब किए जाएंगे, और उनमें जो सबसे पहला पुल है वो है अमानतदारी का पुल। अमानतदारी का, अमानतदारी क्या है, अब उसके ऊपर हमें आज थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है। अमानतदारी का पुल, अमानत जाहिर है कि आप सबको मालूम है कि अमानत वो एक इंसान का जौहर है, इंसान का जौहर है, इंसान के लिए एक क्वालिटी है अमानत। अमानत, किसी की अमानत का ख्याल रखना। अब अमानत क्या सिर्फ यही है कि लोगों का माल रखा जाए और उसको उसके हवाले कर दिया जाए, नहीं, अमानत कई किस्म की है। अब उसमें फिर इंशाल्लाह हम और आगे आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। एक मरतबा दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर। एक तो है खुदा की अमानत और एक है रसूल की अमानत और एक है लोगों की अमानत। एक खुदा की अमानत है, एक रसूल की अमानत है और एक लोगों की अमानत है। अब अगर जिसने अमानत में खयानत की होगी, वो उस पुल से, जो पुल पुले सरात के ऊपर जो पुल नसब किया जाएगा, उसे वहां से गुजारा जाएगा। अब बाज जगह है कि पहले नमाज के मुतालिक होगा, फिर उसके बाद अमानत के मुतालिक होगा, मगर बहरहाल मेरे पास जो तरतीब है उसी तरतीब के साथ, जिस तरह से मोहम्मद अली इश्तहारदी ने अपनी किताब के अंदर तहरीर किया है, मैं उसी तरतीब के साथ पढ़ रही हूँ। तो पहले जो है वो अमानतदारी है। अमानतदारी, जो काम जितना अहम होता है शयातीन उतना ही ज्यादा धोखा इंसान को उस जगह पर देते हैं। हजरत इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिस किसी के पास कोई अमानत रखी गई और वो उसने उसके मालिक को लौटा दी, तो गोया के उसने अपने गले से 1000 फंदे, अपनी गर्दन से 1000 फंदों से अपनी जान छुड़ा ली। इसमें शक नहीं है कि जिसके सुपुर्द कोई अमानत की जाती है, इबलीस अपने साथियों में से 100 शयातीन उस पर तायुनात कर देता है, ताकि वो उसके दिल में वसवसे डाले, उसे गुमराह करे कि अमानत में खयानत करे और उसे तबाह कर डाले। लेकिन वो उस शख्स को गुमराह नहीं कर सकते जिसे खुदा उनके शर से बचा ले। अब जब किसी के पास अमानत आती है, फर्ज करें कि गोल्ड है, किसी के पास गोल्ड है, वो जेवर की सूरत में है या किसी भी सूरत में है, उसको उसके पास अमानतन रखा जाता है, तो अब क्या होता है, या पैसे हैं, कुछ पैसे हैं जो उसको अमानतन उसके पास रखवाए गए हैं, तो शैतान जो है वो मुसलसल, मैंने एक वाकया पढ़ा था शेख अंसारी का, तो शेख अंसारी कहते हैं कि एक मरतबा कोई, कुछ लोगों ने मेरे पास अमानत रखवाई, कुछ रकम थी जो उनके पास अमानत के तौर पर थी, और उनके हालात कुछ ऐसे हुए कि जरूरत पड़ी, तो उन्होंने ये सोचा कि मैं इन पैसों को इस्तेमाल कर लेता हूँ, जब मुझे फला जगह से रकम मिलेगी तो मैं ये रकम उसमें वापस डाल, बतौर कर्ज मैं ये पैसे इसमें से ले लेता हूँ, ख्याल किया, अभी लिया नहीं था। तो कहते हैं कि रात भर वो ये देखते रहे कि एक मोटी सी रस्सी है और उस मोटी सी रस्सी के अंदर उनके गले को डालकर उन्हें खींचा जा रहा है। एक रस्सी है लेकिन वो उस रस्सी से खींच नहीं रहे हैं, वो लोग उन्हें खींच रहे हैं, कोई उन्हें खींच रहा है मगर वो उस रस्सी से खींच नहीं रहे, और वो पूरी कोशिश ये कर रहे हैं कि उस रस्सी से अपने आप को बचा ले, मोटी सी रस्सी है। और फिर आखिरकार जब सुबह होने वाली थी तो वो उस रस्सी से उन्होंने अपने आप को बचा लिया और वो उस रस्सी के फंदे से निकल गए। तो वो ये कहते हैं कि फिर मैंने ये इरादा तर्क कर दिया कि वाकया ये जो मुझे फंसाना चाह रहा था कि मेरे पास रकम मौजूद थी और मैं उस रकम को अपने पर्सनल काम के लिए इस्तेमाल करना चाहता था, लेकिन शैतान मुझ पर मुसल्लत हुआ और वो ये चाहता था कि किसी तरह से मैं इस काम को अंजाम दे दूं, मगर क्योंकि वो
सिर्फ और सिर्फ जो है वो अमानत थी, लिहाजा मैंने उसे हाथ नहीं लगाया और रस्सी से अपने आप को बचा लिया। तो इमाम भी इस हदीस के अंदर इसी चीज को वाजे करना चाह रहे हैं, इमाम ने इसी चीज को वाजे किया है कि जब किसी के पास कोई अमानत आती है तो शैतान अपने 100 चेले उसके पास रवाना कर देता है, जो अगर इस रास्ते से नहीं भटकता तो कहता अच्छा ले लो, कल को डाल देना, तुम कोई हमेशा के लिए थोड़ी ले रहे हो, ले लो बाद में डाल देना, ऐसा कर लेना वैसा कर लेना। तो क्या है कि 100 किस्म के उसके सामने तौजीहात बयान करता है और उसको जवाज पेश करता है, उसको जवाज पेश करता है कि ये भी तो एक नेक काम है, ये अगर तुम्हें अपने खाने के लिए चाहिए तो भाई अपने अपने आप को भूखा तो नहीं रखना चाहिए, ये भी तो एक जुर्म है, तो भूखे ना रहो, तुम्हारी औलाद भूखी है, औलाद के लिए। तो इस किस्म के वसवसे दिल के अंदर डाल देता है, खन्नास पैदा कर देता है कि इंसान जो है वो उसके अगर लपेटे में आ गया तो उसने अमानत में खयानत कर दी। तो खुदा परवरदिगार आलम उस चीज से हम सबको महफूज रखे, क्योंकि पुल सरात के ऊपर जो पुल नसब किया जाएगा उसमें जो एक पुल है वो अमानत के बारे में होगा, इसलिए कि खुदा अपनी बारगाह में किए गए जो खताएं हैं उन्हें माफ कर सकता है। हो सकता है कि कभी नमाज देर से पढ़ ली, हो सकता है कि कभी नमाज को खता, हालांकि वो भी माफ नहीं है, उसके बारे में भी अभी हम आगे बयान कर रहे हैं, उसमें सवाल किया जाएगा। हो सकता है कि नमाज शब के लिए आंख नहीं खुली, हो सकता है कि नमाज पढ़ते हुए जो हमें ख्यालात आ जाते हैं तो परवरदिगार से हमने दुआ की कि परवरदिगार हम तो तेरे हकीर बंदे हैं, हम तो तेरे जलील बंदे हैं, रब्बुल आलमीन हमसे गलती हो गई, हमारी खता को माफ कर दे और हमारी नमाज को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। तो परवरदिगार माफ कर सकता है, ये यकीन है कि वो गफूर और रहीम है, वो हमारी खता को माफ कर सकता है, कर सकता है। यकीन नहीं होना चाहिए अगर हम ये सोचें नहीं कर देगा, नहीं ये यकीन नहीं, हम कहें परवरदिगार तू माफ कर सकता है हमें माफ कर दे, तो हमेशा अपने गुनाहों के ऊपर नादिम होना चाहिए, मुतमईन नहीं होना चाहिए, अपने अमल के ऊपर मुतमईन नहीं होना चाहिए। इतना मुतमईन हो जाते हैं बाज़ औक़ात वो इस कदर सरकशी के ऊपर आमादा हो जाते हैं कि बहुत सारी इबादतें करने के बाद, बहुत सारा कलाम मजीद की तिलावत करने के बाद, बहुत सारे रोजे रख लेने के बाद वो ये समझते हैं कि उनकी तो हर दुआ कबूल हो जाती है, उनकी तो अल्लाह तो सब कुछ सुन लेता है, उनको तो जो भी अल्लाह चाहता है वो कर सकते हैं। तो वो मुतमईन होते हैं कि हम तो नमाज पढ़ने वाले हैं, हम तो रोजा रखने वाले हैं, हम तो ये इबादत करने वाले हैं, हम तो कुरान पढ़ने वाले हैं, हम तो मजलिस करने वाले हैं, तो हमारे लिए तो किसी किस्म की कोई मुश्किल है नहीं। तो मुतमईन मोमिन कभी भी अपने अमल के ऊपर मुतमईन नहीं होता। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से लोगों ने अर्ज किया, एक वाकया है कि इमाम के पास कुछ लोग आए और उन्होंने आकर कहा कि मौला मदीने में एक खातून रहती है जो उसका पेशा क्या है, उसका पेशा यह है कि लोग अपनी बेटियां उसकी तरबियत में देते हैं, उसकी तरबियत में देते हैं, उसके पास भेजते हैं, वो उनकी तरबियत करती है, अखलाकी तरबियत करती है, जो भी तरबियत करती है उसका ये काम था। लोग कहते हैं कि मौला जब वो उनकी तरबियत करती है तो ये पेशा कोई बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है, कमजोर सा पेशा है, एक मामूली सा पेशा है, इसमें कोई बहुत ज्यादा आमदनी नहीं होती, मगर हमने उससे ज्यादा मुस्तगनी किसी को नहीं देखा, उससे ज्यादा गनी किसी को नहीं देखा, यानी वो बहुत अमीर हो गई है, उसके पास बहुत यानी माल असबाब उसके पास बहुत है, पेशा तो वो ये करती है, काम तो वो ये करती है कि लोग अपनी बच्चियां ले जाते हैं और कुछ उसको हदिया दे देते हैं, लेकिन हम ये देखते हैं कि वो बहुत ही ज्यादा गनी है, माल असबाब के हवाले से बहुत ज्यादा गनी है। तो इमाम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि क्योंकि वो सच बोलती है और अमानतें लोगों को वापस लौटा देती है, अमानत में खयानत नहीं करती, तो परवरदिगार आलम उसको गनी कर देता है। पैगंबर अकरम अलैहिस्सलाम भी इरशाद फरमाते हैं कि खयानत में जो है वो फक्र है, तंग दस्ती है, और अमानत की देने में, अमानतदारी के अंदर जो है वो दौलतमंदी है, अमानत में जो है वो अमीरी है और खयानत में जो है वो फकीरी है। तो इमाम इरशाद फरमाते हैं कि क्योंकि वो सच बोलती है और अमानत में खयानत नहीं करती, जिसकी वजह से अल्लाह ने उसके ऊपर ये करम किया हुआ है। अच्छा, अब जो है वो दूसरी चीज के एक अमानत में खयानत की बात हम कर रहे हैं और अमानत की किस्मों की बात कर रहे हैं, तो तीन किस्में हैं। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, हमारे पांचवें इमाम इरशाद फरमा रहे हैं कि खुदा और रसूल की खयानत उनके अहकामात की खिलाफ वर्जी है, यानी जो अमानत हमारे पास अल्लाह की रब्बुल आलमीन की जानिब से है वो और रसूल की जानिब से है, वो क्या है कि अल्लाह के अहकामात में, जैसा कि मौलाए मुत्तकियान अमीरुल मोमिनीन
अली इब्ने अभी तालिब अलैहि, हम ये देखते हैं हमारे मौला, जैसे मैंने कल भी अर्ज किया था कि हम ये कहते हैं हमारे जद ये, हमारे जद वो, हमारे दादा ऐसे, हमारे नाना ऐसे। भाई हमारे अंदर क्या खूबियां हैं, हम अपने अंदर कौन सी खूबियां दुनिया के सामने मुतारिफ करवा रहे हैं? तो हमें अपनी खूबियां मुतारिफ करवानी है, तब हम ये चाहेंगे कि हमारे बारे में ये कहा जाए कि हाँ हम वो बहादुर हैं। तो अगर अपने असलाफी का तस्किरा करते रहे तो हम ये कहते हैं कि मौला अली हमारे वो इमाम हैं जो जंगों को इस तरह से फतह करते थे, वो फैसले इस तरह से किया करते थे, उनका इल्म ऐसा था, उनकी इबादत ऐसी। तो इबादत की तरफ भी तो निगाह डालें, हमारे मौला इबादत कैसे करते थे? वो सिरात मुस्तकीम है, उनके रास्ते पर चलना है। तो सिर्फ उनको अली अली कहकर थोड़ी, हम उनको राजी भी तो रखें, हम उन्हें खुश भी तो रखें। अब मैंने जैसा कि अभी मिसाल दी कि फलां कोर्ट में मेरा एक लॉयर है जो मुझे जानते हैं, वो मोमिन है, वो मेरी मदद करेंगे, मगर मैंने उनकी तरफ कभी रगबत ही नहीं की, मैंने कभी उनसे कभी अलैक सलैक ही नहीं की, कभी मैंने उनसे मिजाज कुर्सी नहीं की, कभी मैंने उनकी खैरियत ही नहीं दरियाफ्त की। वो मुझे जानते ही नहीं, वो मुझे कैसे जानेंगे? भाई मैं तो उनको जानती हूँ इसलिए कि वो मशहूर हैं, लेकिन वो तो मुझे नहीं जानते क्योंकि उन्होंने मुझे अपने हल्का अहबाब में कभी देखा ही नहीं। तो मेरे इमाम ने जब मुझे अपने हल्का अहबाब में कभी देखा ही नहीं तो वहां वो कैसे मुझे पहचानेंगे, जबकि मैं ये चाहती हूँ कि मेरे मौला मुझे वहां पहचान ले। और वो पहचानेंगे, वो अपने चाहने वालों को पहचानेंगे जो सरकशी के साथ नहीं। देखिए मोमिना, सरकशी नहीं होनी चाहिए, नदामत होनी चाहिए, न्याजमंदी के साथ जाए कि मौला हम खताकार लोग हैं, हमसे ये खता हो गई, माने तो कि हमने ये गुनाह किया है। अब तो ये हो गया है कि गुनाह हम इस तरह से अंजाम देते हैं कि एक तो गुनाह करते हैं और उसके बाद फिर उस पर इसरार करते हैं, ये जो गुनाह हमने किया ये गुनाह नहीं है। एक तो गलती करते हैं, उसके बाद फिर उसका एहसास नहीं करते कि ये गलती है, ये गुनाह है, इससे हमारा इमाम नाराज हुआ है, हमें इसकी फिक्र नहीं होती, उसको फिर हम उसकी उसके लिए हम जस्टिफिकेशन लेकर आते हैं कि जी ये तो बिल्कुल सही काम हुआ है, ये तो हमने बिल्कुल सही काम अंजाम दिया है। तो उसके ऊपर हम इसरार करते हैं, गुनाह पर इसरार नहीं करना चाहिए। तो इमाम अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि खुदा और उसके रसूल की खयानत यह है, अमानत में खयानत यह है कि आप जो है वो उसके अहकामात में खयानत करें। जैसे नमाज हमारे पास अमानत है। अब इसके बारे में अब इतना टाइम नहीं रहा, हम कल इंशाल्लाह अर्ज करेंगे कि नमाज जो है वो हमारे पास अमानत है। तो इस अमानत का एक वक्त मुकर्रर किया गया है, वक्त है ना, नमाज का एक वक्त मुकर्रर किया गया है। नमाज फजर जो है वो हमारे पास एक अमानत है। चलिए मोमिनीन में से बहुत से ऐसे हैं जो फजर की नमाज जरा कोताही के साथ पढ़ते हैं, बाकी नमाजें पढ़ लेते हैं, मगर फजर की नमाज भी, जोहर की नमाज भी, असर की नमाज भी, मगरिब, इशा, ये सब हमारे पास अल्लाह की अमानत है। अब इस अमानत को हमें सुपुर्द करना है अल्लाह के, अल्लाह ने वापस मांगी है ये अमानत, वो रखवाता है और ये अमानत हमें उसके पास वापस रखनी है, वापस देनी है। तो वापसी उसी सूरत में मुमकिन है अगर हमने टाइम गुजरने के बाद नमाज को अदा किया तो खयानत हो गई, क्योंकि टाइम उसका जो लिमिट थी नमाज फजर की जो लिमिट थी वो 5:15 पर, फर्ज कर लीजिए 5:27 पर, 26 पर शुरू होता है और उसके बाद 6:57 पर या 7 तक वो टाइम खत्म हो गया। अब उस टाइम के दौरान हमने उस नमाज को अदा नहीं किया तो क्या किया हमने? खयानत की। अब ये पुलिस सरात पर पकड़े जाएंगे, वहां पर रोके जाएंगे। अमानत सिर्फ ये नहीं है कि लोगों का पैसा, उसके बारे में तो आपने बहुत सुना है, हम भी गुफ्तगू करते मगर इतना टाइम नहीं है। गुफ्तगू की अमानत है, उसके बाद मजलिस की अमानत है, राज की अमानत है, दोस्त के राज की अमानत है, एक मोमिन के दूसरे मोमिन के हक के बारे में अमानत है, बहुत सारी अमानतें हैं, ये सब अमानतें हैं। खत की अमानत है, एक खत मैंने आपको दिया, एक पेपर मैंने आपको दिया, एक लेटर मैंने आपको दिया कि ये लेटर आपको फलां को पहुंचाना है। अब अगर उस लेटर को आपको हराम है, अगर उस लेटर को खोलकर आपने पढ़ लिया, अगर एक चीज मैंने आपको दी है कि ये चीज आपने किसी जगह पहुंचानी है, उसको उसी तरह से हमें उसके पास पहुंचाना है। इवन ये कि यहां तक ये लिखा हुआ है कि अगर जैसे खाने की कोई चीज है ना, खाने की कोई चीज, एक सी चीज है, फर्ज कर लीजिए कि एक तबर्रुक है, वो तबर्रुक जो मुझे मिला है, आपको पता है कि इसके अंदर 5 तबर्रुक हैं और दूसरा जो बैग है उसमें भी 5 तबर्रुक हैं, और मुझे कहा गया कि ये फलां को देना और ये फलां को देना, तो अब मुझ पर ये वाजिब है कि जो जिसके नाम से दिया गया है मैं उसके नाम का ही तबर्रुक उस तक पहुंचाऊं। यहां तक इसमें हमें इस कदर बारीक दकीक है, दकीक, क्योंकि वहां जो हिसाब होने वाला है वो भी बहुत दकीक है।
वो भी बहुत बारीक बीनी के साथ होने वाला है, छोटी छोटी चीज। अल्लाह अकबर, खुदा हम सबको माफ फरमाए, हमारी छोटी छोटी लफ्जिशों को माफ फरमाए। मोमिनात, इससे हमें सबक लेना है। अमीर उलमोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम नमाज को अदा फरमा रहे हैं, नमाज का वक्त होता है, लरज रहे हैं, एक सूखे पत्ते की तरह से लरज रहे हैं। लोग पूछ रहे हैं, मौला नमाजी का तो वक्त हुआ है, आप इस कदर कांप क्यों रहे हैं, क्या वजह है? तो आप क्या इरशाद फरमाते हैं कि नमाज का वक्त हो गया, अल्लाह की बारगाह में उसे लौटाने का वक्त हो गया। ये अल्लाह हमें अमानतन दे रहा है, ये नमाज जो हमें दी है अमानतन दी है। हर रोज की नमाजें, पांचों वक्त की नमाजें हमारे पास अमानतन है। अगर उन्हें उनके वक्त के अंदर अदा नहीं करते तो क्या होगा कि हमने अमानत में, अल्लाह की अमानत में, एक बंदे की खयानत है, एक अल्लाह की अमानत में खयानत कर दी। अल्लाह अकबर, अल्लाह की अमानत में खयानत, किस कदर हम जुर्म के मुर्तकिब हो गए कि अल्लाह की अमानत में हमने खयानत कर दी। रसूल की, इसी तरह से रसूल की अमानत में खयानत, तो वो क्या है? रसूल खुदा आखिरी वक्त में, बस उससे छोटी सी हदीस से समझ लीजिए कि रसूल खुदा आखिरी वक्त में एक हदीस बयान फरमाते हैं, तुम्हारे दरमियान हदीसे सकलैन जिसको कहते हैं, मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कदर चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, एक किताबे अल्लाह, एक कलाम मजीद, और दूसरे मेरे अहले बैत। और रोज कयामत मैं तुमसे ये पूछूंगा, हदीस यहाँ पे खत्म नहीं हो जाती कि तुम्हारे दरमियान दो गिरा कदर चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, नहीं, आगे रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं कि रोज कयामत मैं तुमसे इन दोनों के बारे में सवाल करूंगा कि तुमने इन दोनों का क्या किया। एक कुरान है, दूसरे अहले बैत है। तो जाहिर है कि कुरान मजीद की अमानतदारी क्या है? कुरान मजीद की अमानतदारी यह है कि उसकी तिलावत की जाए, उसकी नसीहतों से आगाही और सबक लिया जाए, समझ कर पढ़ा जाए। यानी एक पढ़ने वाले के लिए लाजिम है कि कलाम मजीद को पढ़े तो फिर उसके बाद उसे समझे भी। ऐसे नहीं जैसे आज हम देख रहे हैं, आज हजारों जो है वो हाफिजान कुरान है, मगर उन्हें ये नहीं मालूम कि इसमें परवरदिगार कह क्या रहा है, इसकी तफसीर क्या है, इसकी तंजील क्या है, उसे कुछ भी नहीं मालूम। बस उसने रट्टा लगा लिया है, तोते की तरह रट लिया है। ये वही कुरान है कि जो सिफीन में नेजों पर उठाया गया था, अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब के मुकाबले में नेजों पर इस कुरान को उठाया गया था। और मेरे मौला ने इरशाद फरमाया था कि ये पोस्ते आहू और स्याही के सिवा कुछ भी नहीं है। तो गोया के फहमो इदराक के साथ कलाम मजीद की तिलावत लाजमी है। अगर कोई कलाम मजीद की तिलावत नहीं करता, खुदा ना करे कोई ऐसा हो जिसने आज तक कुरान पढ़ा ही ना हो, अल्लाह अकबर, कम से कम जिंदगी में एक मरतबा कलाम मजीद को जरूर खत्म करें, उसकी उसके मफाहीम के साथ, उसके तर्जुमे के साथ, उसे समझ कर पढ़ने के साथ, एक मरतबा जिंदगी में एक मरतबा। जो देखिए, जब आंख खुले जब सवेरा है, खुदा ना करे कि कोई ऐसा हो, लेकिन बाज़ोकात ऐसा होता है कि किसी ने एक मर्तबा भी कुरान को खोला ही नहीं है, कुरान मजीद पढ़ा ही नहीं है, उससे पता ही नहीं है। बस वो ये जानता है कि ये किताब है, उसे आंखों से लगाना, उसे जुजदान में लपेट कर रखना और उसे बुलंद मकाम पर रख देना, या अगर कोई बेहोश हो जाए तो उसे उसकी हवा दे देना। वो शायर ने इतना खूबसूरत शेर कहा है ना कि होश वाले तो लेते नहीं इसकी खबर और बेहोश को कुरान की हवा देते हैं। यानी जो होश में है, जो अकलमंद है, वो तो कुरान खोल कर देख नहीं रहा है, जो बेहोश हो गया है बेचारा, जिसकी आंखें बंद हो गई है, जिसे पता ही नहीं कि वो कहाँ है, उसे कुरान की हवा देते हैं। मगर बहरहाल उसमें शिफा है, मैं इससे इनकार नहीं कर रही, उसकी हवा में भी शिफा है। बात यह है कि किसके हाथ से दी जा रही है, किसकी जबान से कलाम को पढ़ा जा रहा है। तो अपनी जबान को पाक करके और वजू करके, इसीलिए कहा कि वजू करके कलाम मजीद की तिलावत की जाए तो उसके ज्यादा असरात मुरतब होते हैं। उसके बाद रसूल की अमानत, रसूल की अमानत। तो रसूल खुदा इरशाद फरमा रहे हैं कि मैं इस अमानत के बारे में रोज कयामत तुमसे सवाल करूंगा। तो आले मोहम्मद की अमानतदारी से मुराद उनका नाम कायम करना है। आले मोहम्मद की जो अमानतदारी है, मोहम्मद और आले मोहम्मद से जो मोहब्बत है, और पैगंबर जो सवाल करेंगे तो उनकी औलाद से मोहब्बत करना। और जाहिर है कि आप सब ये जानती हैं कि न सिर्फ ये कि औलाद से, यानी 12 इमामों से, अहले बैत से, बल्कि यहाँ तक ताकीद की गई है, पूरी पूरी किताबें हैं, मेरे पास भी अभी किताब मौजूद है, यहाँ पर भी मौजूद है, अनवार-ए-ज़हरा, जिसमें सादात की के भी एहतराम का हुक्म है। यानी जो औलाद पैगंबर हैं, जनाब फातिमा जहरा और अमीरुल मोमिनीन की जो औलाद है, उनके भी एहतराम का हुक्म है। सादात का एहतराम यहाँ तक है कि अगर
सादात में से कोई नीचे बैठा है तो आपको ये लाजिम है कि आप भी उसके साथ नीचे ही बैठें। अब कहाँ वो एहतराम रहा और सादात ने भी अपने एहतराम को खो दिया, मगर बहरहाल जो हुक्म है वो बहरहाल अपनी जगह पर कायम है। तो उनका एहतराम, उनके किसी भी अम्र में किसी ऐसे काम को अंजाम देना जिससे उनका नुकसान हो जाए या उन्हें तकलीफ पहुंचे, उन्हें किसी भी किस्म की तकलीफ पहुंचाना, इसके बारे में रसूल खुदा सवाल करेंगे, चाहे वो कोई भी, यानी आज के जमाने में भी अगर कोई सैयद सादात है और उसके साथ किसी ने बुरा सलूक किया है या उसके हक को गसब किया है या उस पर कोई उसको तकलीफ पहुंचाई है या उसके माल को हड़प किया है, किसी भी तरह से उसे आजार पहुंचाया है, तो वो जवाबदेह है और पुले सरात पर वो उसका जवाब दे होगा। तो खुदा ना करे कि ऐसा हो कि उस मुकाम पर जाकर नेक अमल करने के बाद कोई ऐसा अमल अंजाम दिया हो कि जिससे हमें वहां पर खमियाजा भुगतना पड़े और हमें वहां पर नुकसान उठाना पड़े। तो अल्लाह से हम ये दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हमें उन चीजों से बचाए। उनका एहतराम, अमानतदारी का एहतराम। अब देखिए हम थोड़ा सा मसाइब की तरफ आते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब अपनी मंजिलों को तय कर रहे थे ना, उन मंजिलों से गुजरते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मंजिल हातिने बतनुर रुमा में कयाम करते हैं। वहां पर आपको जनाब मुस्लिम का वो खत मिलता है और उस खत के बिना पर जिसपे आपने लिखा था कि आपको फिर तशरीफ ले आइए, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने एक सहाबी को, अपने एक साथी को जिनका नाम कैस बिन मसहरे सैदावी है, आप उनको मुंतखब फरमाते हैं और उन्हें एक खत देते हैं जिसमें आप ये तहरीर फरमाते हैं कि अब जबकि तुम आमादा हो तो हम जो है वो तुम्हारी तरफ जल्दी आकर मुलहक हो रहे हैं। ये हमारा जो सिपहसालार है, जो हमारा पयाम लेकर जा रहा है, ये तुम तक जल्दी पहुंचने वाला है और हम भी तुमसे जल्दी आकर मुलहक हो जाएंगे। तो कैस बिन मसरे सदावी ने अमानत में, क्योंकि पैगंबर अकरम की के फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो खत दिया है वो अमानत है, उस अमानत का ख्याल इस तरह से करते हैं कि कैस जब जाते हैं तो उधर से उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को ये पता चलता है कि इमाम हुसैन ने मक्का छोड़ दिया है और वो कूफे की तरफ जा रहे हैं। तो उसने हसीन बिन नमीर को आदसिया के इलाके में रवाना किया और कहा कि अपने जासूस वहां पर फैला दो और किसी भी तरह से, जिस तरह से भी मुमकिन हो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को घेरना है। तो कैस बिन मसहरे सैदावी, हम उनको सलाम करेंगे, जाहिर है वो शहीद हैं, करबला के शहीदों में हैं। तो ये जब पैगाम लेकर जाते हैं और कादसिया पर इनको रोक लिया जाता है और हसीन बिन नमीर के जो सिपाही होते हैं वो तफ्तीश करते हैं। जब तफ्तीश करते हैं तो पता चलता है कि कैस जो है वो इमाम का खत लेकर कूफे की तरफ जा रहे हैं। तो जैसे ही ये पता चलता है, अब आप देखिए कि अमानत का एहतराम किस तरह से करते हैं कि लफ्जों का भी एहतराम करते हैं। हालांकि अगर उस वक्त वो खत पकड़ भी लिया जाता और वो खत देख भी लेते तो जाहिर है क्योंकि गिरफ्तार हो गए थे, इसमें उनका कोई कसूर नहीं था, मगर उन्होंने उस अमानत की इस दर्जा हिफाजत की कि जैसे ही उन्हें पकड़ा गया वैसे ही उन्होंने उस खत के टुकड़े टुकड़े कर दिए, उसे फाड़ दिया, उसे खत्म कर दिया। और बाज जगह लिखा है कि शायद उसे खा लिया था, मगर बहरहाल उसे तल्फ कर दिया। और जब ये गिरफ्तार करके इब्न ज़ियाद के दरबार में लेकर आए तो कहा वो खत बता दो, वो खत, उस खत में क्या लिखा था। कहा मुझे नहीं मालूम, मेरे आगा ने खत लिखा था। ये अमानत थी क्योंकि इमाम ने उनको मालूम था कि इमाम ने जो तहरीर किया है, मगर इसके बावजूद उन्होंने कहा मुझे नहीं मालूम। कहा किसके नाम लिखा था, हमें उन लोगों के नाम बताओ। कहा मैं हरगिज उनके नाम नहीं बताऊंगा। ये अमानत किस तरह से हिफाजत कर रहे हैं। तो ऐसे मुख्तार सिफत अफराद की हमें आज भी जरूरत है, जो डरते नहीं है किसी से, वो जो मौत से नहीं डरते हैं, जो घबराते नहीं है किसी चीज से। तो सामने अपने देख रहे हैं कि आप मेरे सामने मौत है, लेकिन उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद कहता है कि या तो मुझे उन लोगों के नाम बता दो या फिर तुम मिंबर पर जाओ और मिंबर पर जाकर हुसैन इब्न अली के, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए गलत लफ्ज उसने इस्तेमाल किया, मैं जसारत नहीं कर सकती, कहा कि उनके खिलाफ तुम मिंबर पर जाकर गुफ्तगू करो। तो कैस बिन मसहर ने कहा कि मैं उनके नाम तो नहीं बता सकता, मुझे पता भी नहीं है उनके नाम, तो मैं उनके नाम तो नहीं बता सकता, हाँ मैं दूसरा काम कर सकता हूँ। तो अब ये उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ये समझा कि कैस जो है वो मौत से घबरा गए हैं, कैस मौत से डर गए हैं, लिहाजा उसने ऐलान करवा दिया कि अब तो ये मेरी तारीफ के खिलाफ पढ़ेगा और मेरी तारीफ बयान करेगा और
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर नाउज़ु बिल्लाह सबो शितम करेगा, उसने ऐलान करवा दिया, लोग जमा हो गए, सारे लोग जमा हो गए, एक मजमा जमा हो गया। अब कैस जब मिंबर पर गए तो मिंबर पर जाने के बाद उन्होंने दुरूद सलाम भेजा और कहा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद हुसैन इब्ने अली फातिमा जहरा के फर्जंद हैं। गोया के बार बार तारुफ करवाया, यही रसूल खुदा की अमानत की अदायगी है कि उनके फरमुदात को आगे बढ़ाया जाए, उनके नाम को जिंदा रखा जाए, उनके पैगाम को आगे बढ़ाया जाए, उनके नाम को जिंदा रखा जाए। तो कैस ने इस अमानत को पूरी पूरी तरह से पास किया और कैस ने मिंबर पर जाकर उसके बरक्स जिसके मुतालिक उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ये समझ रहा था कि वो करेगा जो मैं चाहता हूँ, मगर उसके बरक्स हुआ और कैस ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हमदोसना में जो खुतबा जारी किया और बयान किया कि हुसैन इबन अली इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा पाकबाज हस्ती है, पंजतन की आखिरी निशानी है, फातिमा जहरा के नूर नजर है। और उसके बाद न सिर्फ ये कि यहीं पर रुक जाता बल्कि उसने लानदान करना शुरू की, उसने फकीर शाम को, माविया को, उसने फकीर शाम को ललकारा और कहा कि तू गलत है, तू जो इकदाम कर रहा है, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को कहा कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद तू जो इकदाम कर रहा है वो गलत है, यजीद गलत है, तुमने जो इकदाम किया है वो गलत है, किसी सूरत से खिलाफत तुम्हारा हक नहीं है। जब उसने इस तरह की तकरीर को मिंबर से बयान किया तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा कि इसे भी दारुल अमारा की छत पर ले जाओ और इसका भी खात्मा कर दो। तो कैस बिन मसरे सैदावी जो है वो उनको ऊपर ले गए और ये लिखा है कि जब उन्हें उन्हें तहतेख किया गया और उन्हें इतने बुलंद मुकाम से नीचे फेंका गया कि उनका जिस्म चूरा चूरा हो गया था। ये है हुसैन के असहाब, ये है हुसैन के अंसार, ऐसे जानिसारों की जरूरत है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए। मोमिनात, हम और आप सिर्फ कालीन के ऊपर बैठकर एसी वाले कमरे के अंदर बैठकर आराम तलबी के साथ हम ये कहें कि हम हुसैन के चाहने वाले हैं, मगर वक्त आए तो हम अपने मुंह को छुपा लें, नहीं, हुसैन को ऐसे असहाब की जरूरत है, इमाम ज़माना को ऐसे असहाब की जरूरत है जिसके लिए वो मुंतजर हैं। आज़ादारान इमाम, हमारा सलाम हो, कैस पर हमारा सलाम हो। बहुत से ऐसे नामवर थे दुनिया में जिन्होंने बड़े बड़े बादशाहों के पयाम इधर से उधर किए, मगर ये हुसैन इब्ने अली से वाबस्ता हुआ अम्र हो गया। आज 1400 साल के बाद हम कैस को सलाम कर रहे हैं, आज 1400 साल के बाद हम कैस का जिक्र कर रहे हैं। हजारों सलाम हो, हमारे माँ बाप फिदा हो, हमारी औलाद फिदा हो। कैस बिन मसरे सैदावी जिसने अमानत का ख्याल किया, जिसने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जन की हुर्मत का पास किया। अज़ादाराने इमाम, आज हम जिक्र करेंगे, उस शहीद का भी जिक्र करेंगे जो ऐसा शहीद है कि जिसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐसा नगीना बना दिया है ना, ऐसा नगीना बना दिया है। एक शेर में अर्ज करूंगी कि दश्ते बला को अर्श का जीना बना दिया, जंगल में मुस्तफा का मदीना बना दिया, हर जर्रे को नजफ का नगीना बना दिया, तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया, कंकर को छू लिया तो उसे दुर बना दिया, खाती जो आया चल के उसे हुर बना दिया। ये आवा अब्दुल्ला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी का अंजाम है। अज़ादाराने इमाम, मंजिल-ए-ज़ुहसम वो है कि जिस मुकाम पर हुर आकर मिला था अपने 1000 लश्कर के साथ आकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये पुलिस के महकमे में था और इसको जो हुक्म दिया गया था वो ये था कि इमाम हुसैन को घेर कर लाना है, उन्हें गिरफ्तार करना है। और आप सबको मालूम है, मैं छोड़ रही हूँ उन तमाम चीजों को, वक्त इतना नहीं रहा, कि हुर के ऊपर जो असर हुआ ना, जो आज का जो पैगाम है उस पैगाम को हमें लेना है। जो मैंने कल भी आपके सामने अर्ज किया कि आकाए बहजत से किसी ने पूछा कि गुनहगार अपने इमाम को देख सकता है, गुनहगार इंसान, तो उसी का ये जवाब है। अब आप ये देखिए कि हुर के साथ 1000 का लश्कर था, 1000 अफराद थे, हुर ने वो सब, उन सब चीजों को हमने छोड़ दिया कि हुर ने इमाम की इक्तदा में
नमाज अदा की। सबसे पहली बात तो ये कि इमाम ने ऑफर की थी, हुर को ऑफर की थी कि तुम अपनी जमात के साथ नमाज पढ़ोगे और हम अपनी, तो हुर ने कहा कि नहीं, आपके होते हुए ये मुमकिन नहीं है कि मैं अपने लश्कर की इमामत करूं, हम आपकी इख्तिदा में नमाज को अदा करेंगे। उसी इमाम की इख्तिदा में नमाज अदा करते हुए हुर जन्नत का मिस्ताक हुआ, और हुर के साथ जो 1000 अफराद थे उनमें से किसी के ऊपर भी उस नमाज का असर नहीं हुआ। तो मोमिना, दिल की आंखों को खोलने की जरूरत है, हम ये समझें, हम पहचानने की कोशिश करें कि हम जो नमाज अदा कर रहे हैं, हम जो अज़ादारी कर रहे हैं, वो वाकयन हमें हुसैनी अफकार दे रही है या नहीं दे रही है, हमें हुसैनी लश्कर में शामिल कर रही है या नहीं कर रही है। अगर नहीं कर रही और हम सिर्फ ये सोच रहे हैं कि हम तो बस ये काम अंजाम दिए जाए और गुनाह से अपने आप को ना बचाएं, तो यकीनन जाहिर है कि वो सब चीजें हमारे लिए बेकार साबित होंगी। तो मोमिनाते मोहतरम, हुर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लश्कर को घेर लिया, पानी पिलाया, आपने पानी पिलाया, आपके लश्कर में एक शख्स ऐसा भी था जिसके लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसे पानी पिलाया, तो कहते हैं कि वो खुद कहता है कि मुझसे पानी पिया नहीं जा रहा था, इतना मैं प्यासा था और मेरी जो हालत थी इतनी खराब थी कि मैं बेताब होकर मश के दहाने को मैंने मुंह लगाया हुआ था। इमाम ने फरमाया कि अपने हाथों का प्याला बना लो, इस तरह से इसके दहाने को थाम लो हाथ में और उसके बाद इत्मीनान के साथ पानी पियो। इमाम उसको तसल्ली दे रहे हैं, इस तरह से पानी पिला रहे हैं। जो जानवर थे उन जानवरों को भी आपने सैराब करने का हुक्म दे दिया अज़ादाराने इमाम। आखिरी वक्त आता है, आखिरी वक्त आता है रोजे आशूर। हुर को यह ख्याल आता है कि अब जंग लाजमी है, वो सब चीजें मैंने छोड़ दी कि हुर किस तरह से इमाम को घेर कर लेकर आता है और इमाम अलैहिस्सलाम उस बे आबो गया वादी में आने पर मजबूर किए जाते हैं और उसके बाद उनको वहां पर रहने पर उतार लिया जाता है और इमाम वहां कयाम फरमाते हैं। अज़ादारान इमाम, वो मुकाम के जहां इमाम ने कयाम फरमाया, आपके सामने कल अर्ज किया था कि आपने अपने अहले हरम को करीब जमा किया और उसके बाद उन्हें देखने के बाद आपने गिरिया फरमाया, गिरिया फरमाने के बाद आप उनको देख कर रोते रहे, इसके बाद आपने कहा कि लोग दुनिया के बंदे हैं, दीन उनकी जबान पर एक जायके की तरह है, जब तक उसका जायका मुंह में रहता है उसे रखते हैं और जब उसकी उसका जायका खत्म हो जाता है, कड़वाहट का इजहार होता है या उसका जायका खत्म हो जाता है, तो फिर वो दीन को छोड़ देते हैं। दुनिया के बंदे हैं, लोग दुनिया के बंदे हैं। अज़ादारान इमाम, हमें यहीं पर परखना है। हुर कौन है? हुर वो है कि जो उस रात, जो रोजे शब आशूर है, उस रात तड़पता रहता है, अपने खेमे के अंदर टहलता रहता है, उसके कानों में हुसैन के बच्चों की आवाजें आती हैं, अलतश अलतश, जब बच्चे पानी पानी के लिए आवाजों को बुलंद करते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने खेमे में ख़याम फरमा रहे हैं, अपने असहाब के साथ हैं, इबादत में मशगूल हैं और खेमों से आवाज़ें आ रही हैं और हुर को ये एहसास हो जाता है कि अब जंग लाजमी है। अज़ादारो हुर एक फैसला करता है, वो अपने आप को जन्नत और जहन्नुम के दरमियान में पा रहा है और उसके बाद हुर ये फैसला करता है कि नहीं, मुझे सिरात मुस्तकीम चाहिए, मुझे सीधा रास्ता चाहिए और हक का रास्ता अली के बेटे हुसैन का रास्ता है, मुझे इसी रास्ते को इख्तियार करना है जो हुसैन का रास्ता है। गो कि उस रास्ते के ऊपर मौत है, गो कि उसे नजर आ रहा है कि यहाँ जिंदगी नहीं है, यहाँ ये जो खेमा सजा हुआ है वहां वो सब कुछ नहीं है, असबाब लूटा जाएगा, हो सकता है मेरा लिबास भी लूटा जाए, हो सकता है कि मुझे मेरे ऊपर मेरे जिस्म के ऊपर कई जख्म लग जाए, मगर नहीं, वो फैसला कर लेता है कि मुझे वो जख्म खाना मंजूर है मगर मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ नहीं छोड़ूंगा। दाराने इमाम हुर आ जाता है, अल मुख्तसर ये कि हुर आता है, हाथों को बांध कर आता है, ये कहता है मेरे मौला, मेरे आका, क्या इस खाती की खता माफ हो सकती है? हुसैन करीम का घर है, ये हुसैन करीम के सामने आया है, हुसैन करीम इब्ने करीम है, करीम बाबा के करीम बेटे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अब्बास को बुलाते हैं, अली अकबर को बुलाते हैं, आओ हमारा मेहमान आ रहा है, हुर अपने बेटे के साथ आया है। इमाम आगे बढ़ते हैं, हुर के हाथों को खोलते हैं, हाथों को खोला जाता है, हुर कहता है मौला मैं ही वो खाती हूँ
जिसने आपको यहाँ लाने पर मजबूर किया। ओ मौला, मेरा जुर्म किस तरह से माफ होगा? करीम इब्ने करीम कहते हैं, और हमने तुम्हें माफ किया, और तुम दुनिया में भी आजाद हो, आखिरत में भी आजाद हो। आजादाराने इमाम, बस और इजाजत लेते हैं इमाम से, मैदान कारजार में जाते हैं। जब हुर मैदान कारजार में जाते हैं, एक मर्तबा आवाज देते हैं, दुश्मन हमला करता है, इमाम को आवाज देते हैं, इमाम हुसैन हुर के करीब पहुंचते हैं, हुर का सर हुसैन अपने जानू पर रखते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखते ही देखते हुर खुल्द का मुख्तार हुआ। ये गुलामी ये शहीदी का सिला होता है, और आखिरी वक्त में गुलाम बन गया। हुर ने नजात हासिल कर ली। अजादारो, हुर की पेशानी पर तीर लगा था, इमाम ने तीर लगाया, इमाम ने हुर की पेशानी से खून को साफ किया। इसके बाद जो हुर को तोहफा मिला है, अल्लाह अकबर, ऐसे माफ करने वाले होते हैं। इमाम ने हुर को तोहफा दिया है, कौन सा तोहफा दिया है? हुर, तूने कहा था ना, तूने कहा था, जब इमाम ने फरमाया था कि तेरी माँ तेरे मातम में बैठे, हुर ने कहा था, अगर आपकी माँ फातिमा जहरा न होती तो मैं आपकी माँ का नाम लेता, मगर मैं आपकी माँ के एहतराम में उनका नाम नहीं ले सकता। अजादारो, ये इनाम मिला, एहतरामे फातिमा का ये इनाम मिला हुर को। मेरे मौला ने जनाबे फातिमा जहरा के हाथों से सिला हुर को, हुर के सर पर बांधा, हुर को ये इनाम मिला जो जनाबे फातिमा जहरा की तरफ से था। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौमी ज़ालिमीन। बारे लाहा, हमारी इस कलील इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। बारे लाहा परवरदिगार, जो बीमार हैं उन तमाम बीमारों को शिफाए कामिला व आजिला अता फरमा। खुसूसियत के साथ फातिमा सुल्तान शिराजी को, यास्मीन जीवानी को, असद करदार, हैदर हुसैन, आयमा बतूल, नजीम नकवी, और आप अपने अपने बीमारों के नाम ले लें। आंसुओं में दुआ कबूल होती है परवरदिगार। जो जिस जिस किस्म की तकलीफ में मुब्तला है परवरदिगार, उनकी तकालीफ को दूर फरमा दे। बस इससे ज्यादा हम कोई और दुआ नहीं मांगेंगे। ये दिन वो नहीं है कि हम अपने लिए कुछ मांगे परवरदिगार। मारिफत अता फरमा रब्बुल आलमीन। मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मारिफत अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सियालमुल्लज़ीन ज़लमू वय्यमुन तलबियन तलबून। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। Hai hai Zainab, hai hai Shah, hai hai Zainab, hai hai Shah, hai hai Zainab, bazaar saja hai hai Zainab, pe chade hai hai Zainab, hai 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 Zainab, bazaar saja hai hai Zainab, raahon mein log sharabi aur bint Ali faryadi, ek chadar maang rahi hai ummat se Sayyad Zadi, hai aur log tamashai aaye hai ban ke hai hai Zainab, hai hai Zainab, bazaar saja hai oi Zainab, peecha de hai hai Zainab, hai hai Zainab, wo aisi behan Shabbir ki, aisi behan Shabbir ki, जब शाम को कैदी बनी, जब शाम को बेवारिस बेपर्दगी, बेवारिस बेपर्दगी, कैसे करूं हाय हाय बया, हाय हाय Zainab, माशाल्लाह, हाय हाय Zainab,
हाय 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 ज़ैनब बाजार सजा है ओए ज़ैनब बेचा दे हाय हाय ज़ैनब हाय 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 ज़ैनब तकदीर कहाँ पर लाई हर साँप सहा है दिल पे हर चोट जिगर पर खाई है ये शाम की गलियां कहती है रो रो के हाय हाय ज़ैनब हाय हाय ज़ैनब बाजार सजा है ओए ज़ैनब हाय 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 ज़ैनब अब्बास की ख्वाहर ज़ैनब है बिन्ते हैदर ज़ैनब अब्बास की ख्वाहर ज़ैनब है बिन्ते हैदर ज़ैनब बालों से छुपा कर चेहरा फिरती है दर दर ज़ैनब है قلم روتا ہے یہ اجر رسالت دیکھو امت سے چھپایا ہے ہائے زہرا کی بیٹی روتی ہے ننگے سر ہائے ہائے زینب ہائے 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 زینب شبیر کی بولا ڈلی सीने पे जो शाके पली जिसकी अबाबन में चली जिसकी अबाबन ने हम पर तमाचों के निशान मौला हक इमाम हसन या हुसैन मौला हक इमाम या हुसैन या हुसैन वो आबिदे बीमार था है चलने से जो लाचार था चलने से जो हाँ और शाम का बाजार था और शाम का और मुस्तफा की बेटियां मौला हक इमाम हसन हुसैन मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन या हुसैन अब्बास के परचम तले अब्बास के परचम तले रो कर कहे सब बीबियां रो कर कहे सब बीबियां मारा अफलाक पे कोहराम था गाजी बावफा या बादशाह गाजी बावफा गाजी बावफा गाजी बावफा या बादशाह गाजी बावफा शबीर इब्ने फातिमा है शेर खुदा का लाडला फौजे अदू में जब घिरा फौजे अदू में जब घिरा हर संत थी शोरूफ वाया
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.